मेरा नाम बटुक महाराज सरकार। मैं आपके लिए अच्छा उपाय बताता हूँ। क्यों कि आप लोग उपाय करेंगे, इससे आपका कुंडली सही होगा, आपके गोचर सही होंगे, आपके पितरों को फल मिलेगा। पित्र द्वारा भी आपको फल मिलना चाहता है। सबसे माना जाता है कि कुंडली में पित्र जिसका मजबूत होता है वो आगे राजा बनता है। जिसके कुंडली में पित्र कमज़ोर है तो बहुत ज़्यादा परेशानी, हर दिक्कतों का आता है। इसलिए आज एक नया उपाय आपको बताता हूँ। अपने घर के छत्ते पे एक कटोरी ले लीजिए, इतना बड़ा कटोरी, उसमें थोड़ा सा चना डाल दीजिए और चावल डालिए और उसमें पानी डालिए, चिड़ैया लोग को पानी डालिए। उससे क्या होगा कि इस पक्ष में आषाढ़ मास में जो भी चिड़ैया को पानी पिलाता है हर चीज़ का कार्य पूरा होता है। आप दुनिया के किसी कोने में रहेंगे, आपको पानी का दिक्कत होगा, आपको ऊपर वाला दे देगा। इसीलिए अपने छत्ते, अपने मोहल्ले, अपने गली में पानी का व्यवस्था करिए, क्योंकि जानवर बहुत मर रहे हैं, पेड़ से गिर गिर के मर रहे। अभी एक जानवर मेरे सामने गिरा, मैंने तपस्या करते करते मैं देखा कि अब ये उपाय बताते हैं सबको, ये उपाय करिए, बड़ी सटीक काम है। इसे करने से आपको बहुत शांति मिलेगा, आपको पितरों को भी शांति मिलेगा। किस रूप में देवता और पितर आ जाए आपको नहीं पता, किस रूप में देवता पितर आ जाए आपको नहीं पता। इसलिए अपने छतों पे रखिए पानी, बारजाओं पे पानी रख दीजिए, कटोरी में रख दीजिए पानी पीने के लिए, कुछ खाने के लिए भी रख दीजिए। देखिए, इसे करके देखिए आपको कैसा मज फल मिलता है, बहुत चीज़ का फल मिलेगा। देख ली पे ये चिड़िया एकदम बेहोश हो गई है, पानी नहीं मिला, गिर गया। तो एक भैया ला के पानी दिए, हम भी बैठे तो वहीं एक भैया ने इसका हेल्प किया, देख लीजिए। इसीलिए आपको बताया कि ये उपाय करके देखिए, आपको कितना अच्छा लगेगा। बहुत चिड़ैया गिर जा रहा है, बहुत गैया को, कुत्ता को पानी मिला। इसीलिए मैं कह रहा हूँ ये उपाय करिएगा, बहुत फल आपको मिलेगा, बहुत दुगना फल। तो मेरा वीडियो शेयर कमेंट लाइक करिए। मेरा नाम बटुक महाराज सरकार। जो भी दिक्कत है मुझसे आप पूछ सकते भी हैं कुछ कमेंट में।